नमस्कार साथियों, 7x हरियाणा में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज जो है 16 तारीख हो चुकी है और शाम का समय हो चुका है, लगभग 4 बज चुके हैं और पंजाबियों का आना यहाँ पर जो है लगभग शुरू हो चुका है और दुकानों पर, यहाँ पर स्टॉलों पर जो है भीड़ लगनी शुरू हो चुकी है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं। जो भीड़ का जायजा कुछ इस प्रकार से हम लेंगे। देखिए दोस्तों, दुकानदारों का जो है कुछ इस प्रकार से, यहाँ पर दुकानदारों की दुकानों पर इस प्रकार से भीड़ है और पंजाबियों का आना लगभग शुरू हो चुका है। देखिए दोस्तों, कुछ इस प्रकार से भीड़ लगनी शुरू हो गई है पंजाबियों की दुकानों पर। देखिए, आप पीछे दुकानों को दृश्य आप देखिए। तो चलिए आपको पूरा मेला घुमाते हैं और मेले में कितनी भीड़ है, कहाँ पर, तो सब चीज़ आपको एक एक करके 5 मिनट की इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। और स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो है स्पेशल स्प्रे किया जा रहा है ताकि मच्छर और मक्खियाँ मेले में ज़्यादा ना आ सके और जनता जो है बीमारियों से बच सके। तो कुछ इस प्रकार से जो है, देखिए यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि प्रदर्शनी का दृश्य है ये। पुलिस बल यहाँ पर तैनात है हर स्थिति से निपटने के लिए। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि प्रदर्शनी में क्या कुछ यहाँ पर इम्प्रूवमेंट है। तो देखिए, लगभग जो है प्रदर्शनी यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पर लोग जो है इस प्रदर्शनी का आनंद उठा रहे हैं। दोस्तों, सूरजकुंड के सामने का कुछ दृश्य श्रद्धालुओं को इस प्रकार से है। श्रद्धालुओं का आना जाना यहाँ पर शुरू हो चुका है और भीड़ आप कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं आप। दोस्तों, आप ये जो तस्वीरें देख रहे हैं, ये श्रीदास मंदिर kapalmochan की है। तो यहाँ से जो ये मछली को रोड जा रहा है और कुछ इस प्रकार से आप kapalmochan की आप यहाँ पर ये तस्वीरें आप देख सकते हैं। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. तो दोस्तों, ये बह गया मंडोला की तरफ। मंडोला की तरफ क्या स्थिति आप देख सकते हो दोस्तों। अभी 16 तारीख है दोस्तों, अभी 1-2 दिन के अंदर यहाँ पर भीड़ ही भीड़ नजर आएगी आपको। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above
something I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to तो इस प्रकार से दोस्तों हमने आपको अंडे की तरफ घुमाया है। वीडियो दोस्तों अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना है। चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है और बेल ऑल प्रेस जरूर कर लेना है दोस्तों।